ओके फ्रेंड्स, अगर आपके फ़ोन में साउंड के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो उसे हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो में बताने वाले वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल भी होने वाला है। देन इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखने आया है। तो साउंड का प्रॉब्लम दो कारण से आता है। कभी कभी ये हार्डवेयर के रिलेटेड प्रॉब्लम आता है तो तार आर छूट जाता है या कोई पानी आर चला जाता है तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। लेकिन ये सॉफ्टवेयर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा तो किस तरह से इसे हम फिक्स कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल भी होने वाला है। देन इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। सिंपली आपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली एक बार मेक श्योर हो जाना है साउंड में जाकर कि साउंड का वॉल्यूम कम किए नहीं हुए, तो इसके वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो आप जाकर एक दफ़ा चेक कर लीजिएगा। देन बैक करना है आपको। बैक करने के बाद आपको सिंपली जाना है सिस्टम में। सिस्टम में जाने के बाद आपको यहाँ से सिस्टम अपडेट पर जाना। अपडेट में जाने के बाद आपको इसे चेक कर लेना होगा, क्योंकि ये सिस्टम अपडेट की वजह से भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से चेक कर लीजिएगा अपना सिस्टम अपडेट है या नहीं है। तो चेक करने के बाद ये अपडेट होगा तो ये प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। अगर ये सॉफ्टवेयर के रिलेटेड प्रॉब्लम होगा तो सिंपली आपको पावर बटन को आप प्रेस करना। प्रेस करने के बाद आपको फ़ोन को रिबूट कर देना। रिबूट करते ही आपको प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, सॉफ्टवेयर के रिलेटेड ये प्रॉब्लम होगा तो।